في الأرضين روحي وأرواح العالمين على تراب مقدمه المهدام واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. صدق الله العلي العظيم. صلوات بزرگوں کی بچوں کی محبتوں کا بہت ممنون ہوں. جب پچھلی بار آیا تھا تب بھی آپ نے بے انتہا محبت سے نوازا اور شاہ صاحب مجھے یاد ہے خدا غریب رحمت فرمائے. ابھی بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ اس گرمی میں لوگ چھتے بھی بیٹھے ہیں دیواروں پہ کہیں جگہ نہیں ہے. جناب سیدہ آپ کا آنا قبول فرمائیں. جب ایک اہل بیت کے غلام سے اتنی محبت ہے تو دنیا کیوں نہیں سمجھتی ہم شیعہ اہل بیت سے کتنی محبت کریں گے. جو ہے زینے گرہ جب امام جعفر صادق علیہ السلام سوال کیا گیا حل الحب والبغض من الایمان. مولا کیا محبت اور نفرت کا ایمان سے کوئی تعلق ہے؟ چھٹے امام علیہ السلام. مولا کیا محبت اور نفرت کا ایمان سے کوئی تعلق ہے؟ تو آپ نے مسکرا کے دیکھا اور جواب دیا فرمایا کہ حل الایمان الا الحب والبغض. کیا ایمان محبت اور نفرت کے علاوہ کسی اور چیز کا نام ہے؟ یہ اللہ سے اللہ والوں سے محبت ہی کا تو نام ہے ایمان اور ان کے دشمنوں سے دوری کا نام ہے ایمان. میں نے قرآن کریم کی جس آیت کا انتخاب کیا اس کی تفسیر میں کچھ جملے پیش کروں گا. بہت زیادہ وقت نہیں لوں گا جہاں تک دیکھوں گا کہ آپ حضرات جس طرح سے بیٹھے ہیں مجھے معلوم ہے کوئی پہلو نہیں بدل سکتا تو کوشش کروں گا کہ آپ کو زیادہ اذیت نہ دوں. آپ لوگ بہت دیر سے بیٹھے ہیں جہاں تک آپ سنیں گے میں چلتا رہوں گا. تو اب یہاں قرآن کریم کی آیت ہے ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوم. یہ قرآن سب سے سیدھے راستے کی طرف ہدایت دیتا. تو اب اللہ نے قرآن سے متعلق فرمایا یہ قرآن سب سے سیدھے راستے کی طرف. ایک ہوتا ہے سیدھا راستہ, ممکن ہے کہ اس میں کوئی جھول بھی ہو, اس راستے کے اندر کہیں پہ کوئی موڑ بھی ہو, لیکن خدا فرما رہا نہیں ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوم. یہ قرآن سب سے سیدھے راستے کی طرف ہدایت کرتا ہے. سیدھے راستے پہ کبھی بھی انسان کو ہدایت کی ضرورت نہیں ہوتی. کچھ مجمع ہے کچھ نہیں ہے. بھئی اگر آپ نے, میں بھی آیا ہوں شاہ صاحب کے گھر سے تو وہاں سے ہمیں تقریباً 20 منٹ لگے. اب وہاں سے کئی گلیاں مڑے ہیں تو وہاں سے یہاں آنے میں راستہ بتانے کی ضرورت ہے. لیکن اگر بالکل سیدھی سڑک ہو کوئی پوچھے جانا ہے مجھے اس مقام پہ تو آپ کہیں سیدھے چلے جائیے, سیدھے چلے جائیے. کہا بھئی مڑنا کہاں پہ؟ کہا مڑنا ہے ہی نہیں, سیدھے جانا. سیدھے جانے میں ہدایت کی ضرورت نہیں ہوتی, پھر بھی سارا مجمع نہیں ہے. سیدھے راستے پہ ہدایت کی ضرورت نہیں ہوتی کیونکہ راستہ ہی سیدھا ہے. لیکن اگر راستے میں شیطان بیٹھا ہو اللہ
मैं तेरे सीधे रास्ते के दरमियान बैठ जाऊंगा। अब अज़ीज़ाने ग्रामी, सीधे रास्ते पे हिदायत की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर कोई शैतान बैठा हो बार बार हटा दे रास्ते से, उस शैतान से बचाने के लिए हादी की जरूरत है। अब शैतान मुख्तलिफ अक्साम में आ सकते हैं, मिनल जन्नत वन नास, जिन्नों में से भी हो सकते हैं, इंसानों में से भी हो सकते हैं। तवज्जो हो, बहुत मोहताज अंदाज से चल रहा हूं। तो शैतान जिन्नों में भी हो सकते हैं, इंसानों में भी हो सकते हैं। और पूछे किसी से भी कि आप गुमराह कैसे हुए, कभी ये गुनाह मैंने किया, क्योंकि शैतान ने वसवसा कर दिया था। यू वसवसु फी सुदूर अन्नास, दिलों में वसवसा करता है, सीने में वसवसा करता है। अच्छा, शैतान दिल में वसवसा करके गुमराह कर सकता है, तो क्या हादी बगैर नजर आए हिदायत नहीं कर सकता? तवज्जो फरमा रहे थे जाने गिरा। जब शैतान नजर नहीं आता, गुमराह कर देता है, तो फिर पर्दा गैब से कोई हादी हिदायत कैसे नहीं कर सकता? एक और जुमला कह दूं, जब शैतानी किरदार में इतनी ताकत है कि गुमराह कर सकता है बगैर नजर आए, तो फिर रहमानी किरदार में कैसे मुमकिन है ताकत ना हो कि हिदायत कर दे? मैं कुछ कुरान पे बोलना चाहता हूं, उसके बाद फिर आगे पे। तवज्जो रहेगी जाने की, सलामत रहे, सलामत रहे, आबाद रहे, जहां जहां पे सुन रहे हैं बीबी कबूल फरमाएं। अज़ाने ग्रामी, हर जबान में दो चीजें होती हैं, नज्म और नस्र। अगर मुझे सिंधी जबान आती होती तो मैं आपकी जबान में पेश करता इस बात को। बात वाज़े हो रही है? नज्म है और नस्र। नज्म जिसे कहते हैं शायरी, ये अरबी के दो लफ्ज हैं, उर्दू में इस्तेमाल होते हैं। उर्दू में अलबत्ता महदूद है नज्म का मफहूम, लेकिन अरबी में वसी। नस्र ये जो मैं बोल रहा हूँ, नस्र बगैर जो शायरी के कलाम होता है उसे कहते हैं नस्र, और जो शायरी में हो उसे कहते हैं नज्म। बात वाज़े हो गई? मुझे आपकी जबान में तो इतने बड़े बड़े शोरा गुजरे हैं, और अब के नहीं, बहुत पहले के शोरा गुजरे हैं, और बड़े बड़े औलिया गुजरे हैं जिनका कलाम दूसरी जबानों में तर्जुमा हो रहा है। इस सरजमीन के बड़े बड़े शोरा का मैं अब किस किस का नाम लूं, कि ऐसे ऐसे शोरा गुजरे हैं जिनका कलाम सिर्फ उर्दू में नहीं, दूसरी जबानों में, यूरोपीय जबानों में तर्जुमे हो रहे हैं, और बड़े बड़े यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जाता है। तो नज्म है और नस्र है, दो चीजें हर जबान में दो ही होती है। उर्दू में भी दो ही चीजें, नज्म है, नसर है। हर जबान में सिर्फ दो चीजें, नज्म और नसर। अरबी जबान में तीन चीजें, नज्म है, नसर है और कुरान है। नहीं पहुंचा सका, थोड़ी सी तवज्जो कीजिएगा। अरबी जबान में नज्म है, नसर है और कुरान है। कुरान ना नज्म है ना नसर है, दोनों से बाला चल रहा है। मैं बहुत बड़े मुहक्के की पूरी किताब का खुलासा पेश कर रहा हूं, इसी मोहब्बत से सुनते रहिएगा। तो अरबी जबान में तीन चीजें हैं, और यानी नज्म है, नसर है और कुरान। कुरान ना नज्म है ना नसर, दोनों से बालातर है। अच्छा, जाने के लिए कुरान शायरी नहीं है, शायरी एक खास वजन पे चलती है। एक सिर्फ वाक्य पेश करूंगा ताकि नौजवानों की तवज्जो मेरे साथ हो, बुजुर्गों की दुआएं मेरे साथ हो। अब रसूल खुदा, कुरान का चैलेंज था कि अगर तुम समझते हो कि मेरा भेजा हुआ नबी नबी नहीं है माज़ल्लाह, तो तुम इस कुरान जैसी किताब ले आओ। फातुबे मिसले हाज़ल कुरान, इस कुरान जैसी किताब ले आओ। अल्लाह ने फिर आसान बना दिया कि इस कुरान के 114 सूरे हैं, 114। अल्लाह ने कुरान को भी 1 और 14 से खाली नहीं रखा।
ممنون ممنون भाई बहुत प्यारे अंदाज से सुन रहे हैं, मेरी हैसियत से ज्यादा मुझे आप मोहब्बत अता फरमा रहे हैं। अज़ान गिरामी मैं मोहब्बतों का ममनून हूँ। अब अल्लाह ने कह दिया कि फातिबे अशर सूरे में मिसले कुरान के सूरों जैसे 10 सूरे बना लो, 114 सूरे सिर्फ 10 सूरे बना लो। फिर अल्लाह ने और आसान बना फातिबे सूरत में मिसले वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाह, जिसे चाहो मदद के लिए बुला लो। कुरान के सूरों जैसा एक सूरा बना लाओ। तो अब रसूल खुदा ने कहा जाओ जाके सूरह कौसर जो सबसे मुख्तसर सूरह है उसे लिखो, और जहां सबआ मुअल्लकात काबे में लटते थे, सात बेहतरीन शायरी के कसीदे अरब शोरा के, सबआ कहते हैं सात को, सबआ मुअल्लकात, सात बेहतरीन शोरा के कलाम खाना काबा में लटकाए गए थे, इससे बेहतर अब तक कलाम नहीं आया। रसूल खुदा ने कहा जहां सबआ मुअल्लकात है ना, सबसे बड़े शोरा के सबसे अच्छे कलाम, अल्लाह के कलाम का सबसे मुख्तसर सूरा, सूरा कौसर वहां पे जाओ जाके लटका दो। अच्छा जाने गिरामी क्यों ये सूरा सबसे ज्यादा एजाज में मुनफरिद ना हो, जिस बीबी की शान में आया है। वो बीबी तवज्जो रहेगी मेरे साथ, तो कहा वो बीबी मुनफरिद है तो ये सूरा भी मुनफरिद। तो अब सबको दावत थी कुरान के सूरों में से इस एक सूरा जैसा कोई सूरा बना लाओ। आपके ख्याल में उन्होंने कोशिश नहीं की होगी? सारे के सारे अरब बैठ गए, सूरह कौसर पढ़ते थे, कलम हाथ में लेते, इसका जवाब लिखना। जैसे ही कलम हाथ में लेते, कागज सामने रखते, दिमाग काम करना बंद हो जाता। तवज्जो, ये कुरान है, कोशिश करते जवाब नहीं। या अली, मैं सलामत रहूं। सबने कोशिश की, किसी से जवाब नहीं बनता। अब एक बहुत बड़ा शायर था, उसका नाम था शाह, शीन ऐन शीन ऐन शाह। वो पूरे साल कलाम नहीं करता था। ऐसा ना हो कि आम लोगों से बोलूं मेरी फसाहत तो बलागत कम हो जाए। मक्के में एक दिन एक मेला लगता था जहां तमाम अरब जमा होते थे, वो वहां अपने कसीदे सुनाता। साल में सिर्फ एक दिन बोलता था। तो हर रोज असर के बाद अपने घर से चहलकदमी के लिए निकलता। तमाम शोरा अपना अपना कलाम उसके सामने लाते, जरा मेरा कलाम पढ़ शाह, इसमें गलतियां निकाल दे। वो कलम निकालता, सिर्फ पढ़ता, क्योंकि बोलता नहीं था, मेरी फसाहत कम ना हो जाए। पढ़ता और फौरन उसके ऊपर गलतियां लिख देता। तवज्जो रहे, पढ़ता गलतियां लिख देता। किसी ने कहा जरा ये सूरह कौसर उठाओ शाशा के पास ले जाओ, उससे बड़ा शायर नहीं है। एक मर्तबा एक आदमी ने कहा शाशा इस कलाम की गलतियां निकाल। सारे शोरा की गलतियां निकालता रहा, जैसे सूरह कौसर को पढ़ा उसने, एक मर्तबा सूरह कौसर को पढ़ा, कलम उठाया, सोचने पे मजबूर हुआ, गलती नजर नहीं आ रही, दोबारा पढ़ा। जब तीसरी मर्तबा पढ़ा तो एक मर्तबा वो जो पूरे साल बोलता नहीं था बोल उठा, मा हाज़ा मिन कलामिल बशर। तवज्जो फरमाई जाने गिरा, वो जो पूरे साल बोलता नहीं था बोल उठा, मा हाज़ा मिन कलामिल बशर, ये बशर का कलाम नहीं है। अब तक वो कह रहे थे कि मोहम्मद खुद बना रहे हैं, अब जैसे ही शाशा ने कहा ये बशर का कलाम नहीं, ये मा फौकल बशर का कलाम है,
ये इंसान की सलाहियत से बाला तर है। अब तमाम कुरैश के सरदार जमा हुए, नाम नहीं ले सकता किसी का भी, उनमें से कुछ बाद में मुसलमान हो गए थे। जिस सरदार के घर जमा हुए सारे कुरैश के सरदार जमा हुए का क्या किया जाए, शाशाह ने हाथ उठा लिए, वो कहता है ये मोहम्मद का कलाम नहीं है, ये अल्लाह ही का कलाम है। वो ईमान नहीं लाया लेकिन कहता है मैं ये ईमान रखता हूँ ये कुरान कुरान है, मोहम्मद का कलाम नहीं है। तवज्जो, अब सारे सरदारों ने कहा क्या किया जाए, तवज्जो मेरे साथ हो, क्या किया जाए? कुरान का जवाब दे नहीं सकते जब शाशाह के बस की बात नहीं। तो अबू लहब, उतबा, शेबा, अबू जहल, ये कुरान का जवाब कहां दे पाएंगे, क्या किया जाए? तो अबू सुफियान ने कहा कि फिर मोहम्मद को कत्ल कर देते। तो उसने फैसला किया कत्ल किया जाए, क्या कैसे का बनी हाशिम से कौन लड़ेगा, फिर हर कबीले से एक आदमी लो जो रसूल खुदा का कत्ल करे ताकि किसी एक कबीले से लड़ ना सके, सारे कबीलों का एक एक आदमी हो। तवज्जो, दो जुमले पेश करूंगा, का सारे कबीलों का एक एक आदमी हो। चार दिन से बीमार हूं, ताकत नहीं है, पूरा जोर दे रहा हूं। एक मर्तबा उसने कहा, अबू सुफियान ने कहा कि हर कबीले का एक एक आदमी हो। 40 कबीलों से अफराद गए। अब पता चला ये अलायड फोर्सेस बनाना, इत्तेहादी फौजें बनाना नया काम नहीं है। पहुंच रही है नहीं, तवज्जो यारी, तवज्जो फरमाए जाने की राम। इत्तेहादी फौजें बनाना नया काम नहीं है। एक मर्तबा का हर कबीले से एक आदमी है। अजीज़ जाने की राह में, यहाँ सरवर कायनात ने फरमाया कि नहीं मैं हिजरत करूंगा, मुझे तफसील में नहीं जाना। अब उन्होंने फैसला किया कत्ल कर दिया जाए। क्यों? हमारे पास कुरान का जवाब नहीं। तो एक बात वाजे हो गई, जब इल्म का जवाब इल्म से ना हो तो दहशत गर्दी की जाती है। बात पहुंच रही है दाने के दाने। जब इल्म का जवाब इल्म से ना लाओ तो फिर खुद का हमला करोगे, दहशत गर्दी करोगे। तो अल्लाह ने कुरान से सिखाया है इल्म से जवाब दो। जब रसूल खुदा के उनके पास इल्म का जवाब नहीं था तो उन्होंने कहा कि कत्ल कर दिया जाए, यही दहशत गर्दी। अच्छा, अलबत्ता उससे भी पहले उन्होंने 3 और मनसूबे बनाए, मैं जल्दी पेश कर दूं अगर सुनना चाहे। तो 3 मनसूबे बनाए उन्होंने, कहा भाई 3 तबकात हैं। रसूल खुदा जब कुरान की तिलावत करते हैं ना तो सब बैठ जाते हैं सुनने के लिए, जो नहीं मानते वो भी सुनते हैं। यहां तक है तारीख के अंदर अल्फाज कि सबसे ज्यादा प्रोपेगेंडा रसूल खुदा के खिलाफ जो उतबा, अबू जहल, मशेबा करते थे, वो खुद जब रसूल खुदा रात को कुरान की तरतील करते थे, कुरान की तिलावत फरमाते थे ना, तो वो छुप के सुनने आते थे। एक मर्तबा 3 का आमना सामना हो गया तो उन्होंने कहा भाई तुम यहां कहां, क्या मुझसे बाद में पूछना, तुम बताओ तुम कैसे, क्या सच पूछो तो मैं मोहम्मद का कुरान सुनने आया, आवाज भी प्यारी है, कलाम भी खूबसूरत है, क्या फिर आज से तौबा करो, लोगों को रोकते हो खुद सुनते हो। अब पता चला कई लोग दिल में तो मानते हैं लेकिन जबान पे मुनाफिकत होती है। बात पहुंच रही जाने की राह। तो अब उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा 3 मनसूबे बनाए जाए। क्या मनसूबा? का मर्दों को दूर रखने के लिए कहा जाए कि ये शायर है। उस जमाने में अक्सर जो शौरा थे वो शराबी होते थे, होश में नहीं होते। मर्दों को दूर रखने के लिए कहा जाए गैर संजीदा आदमी है। खवातीन को दूर रखने के लिए कहा जाए कि इनका कलाम ना सुनो, ये जादूगर है।
खवातीन दूर रहेंगी, जादूगरों से डरती हैं। बच्चों को दूर रखने के लिए कहा जाए हादा मजनून, ये मजनून है दीवाने माज़अल्लाह। बच्चे दीवानों को पत्थर मारते थे। भाई मुआशरे में तीन ही तबकात होते हैं, मर्द, खवातीन और बच्चे। तीनों को दूर रखने के लिए तीन मंसूबे बनाए गए। एक जुमला के हके आगे बढ़ जाऊंगा। अज़ीज़ाने गिरामी, आज़ादारी से भी दूर रखने के तीन मंसूबे बनाए गए। किसी से कहा निकाह टूट जाता है, किसी से कहा ज़िबा करके देग में जा, तवज्जो फरमाइए जाने गिरा। तो अब सरवर कायनात के खिलाफ तीन मंसूबे बनाए गए, लेकिन हबीब खुदा रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तवज्जो फरमा रहे हैं जाने गिरा। तो कुरान एक जिंदा मोजज़ा, एक जुमला कहूंगा इसकी वजाहत नहीं कर पाऊंगा, अगर पहुंच गया जुमला तो पहुंच गया। कुरान को कभी दूसरी किताबों की तरह से कागज और स्याही ना समझिए। जुमला में कह गया हूं, कुरान दूसरी किताबों की तरह से सिर्फ कागज और स्याही का नाम नहीं है, बल हुआ नूर। ये नूर है, ये जिंदा है, ये शाहिद है, गवाह है, ये शाफे है, ये सामित है। तवज्जो, रोज़े क़यामत, अतियबुल बयान, तफसीरी अतियबुल बयान में रोज़े क़यामत एक मर्तबा बहुत खूबसूरत मखलूक अल्लाह महशूर करेगा। सब सवाल करेंगे परवरदिगारा ये कौन है, हमने दुनिया में इतनी खूबसूरत मखलूक नहीं देखी। अल्लाह कहेगा जरा अपना तारुफ खुद करवा। तो एक मरतबा कुरान करीम कहेगा मैं कुरान हूं, हर घर में मौजूद था, तुम्हें मालूम ही नहीं था मैं कितना खूबसूरत हूं। एक मरतबा कुरान मुजस्सम होकर सामने आएगा जो नूर है। अज़ीज़ाने गिरामी में आपको सादा अल्फाज में आपकी जबान में समझा दूं, अगर कुरान को मुजस्सम देखना है तो मोहम्मद और आले मोहम्मद को देख लें, मोहम्मद और आले मोहम्मद को लिखा हुआ देखना है तो कुरान देख लें। कुरान भी मौजज़ा है, मोहम्मद और आले मोहम्मद भी मौजज़ा है। न कुरान का कोई जवाब है, न मोहम्मद और आले मोहम्मद का कोई जवाब है। ये मैंने कहा है, दस पंद्रह मिनट और चलेंगे ना। तो अज़ीज़ाने गिरामी, ये जुमला मेरा नहीं है कि अहले बैत कुरान, ये जुमला मौलाए कायनात का है कि जब नेजों पे कुरान लाए गए तो मौला ने कहा कि ये कुरान इनसे ले लो, अगर ये कुरान को मानते होते तो कभी अली से जंग करने ना आते। तवज्जो, ये कुरान सामित है, वह अनल कुरान नातिक, मैं बोलता हुआ कुरान हूं। ऐज़ाने गिरामी, कुरान बेहतरीन रास्ते की तरफ हिदायत देता है, आले मोहम्मद बेहतरीन हादी है। जन्नत में जाना है तो आले मोहम्मद के पीछे चलते रहिए, खुद ब खुद जन्नत पहुंच जाएंगे। आए जरा एक और पहलू, आखिरी पहलू को पेश करूंगा। आइए जरा इस पहलू को एक खास अंदाज। ला सलाम मोहम्मद। तवज्जो रहेगी मेरे साथ। मैं ममनून हूं आपकी मोहब्बतों का, जिस प्यारे अंदाज से आपने सुन दिया मैं पूरी जिंदगी याद रखूंगा।
अज़ीज़ाने गिरामी, कुरान करीम बेहतरीन किताब है, आले मोहम्मद बेहतरीन मखलूक खुदा, कुरान जिंदा मौजज़ा है, आले मोहम्मद भी जिंदा मौजज़ा है। हम मुर्दों से मदद मांगना बिदत समझते हैं। तवज्जो, सारे मजमे को बात नहीं पहुंचा सका। हम मुर्दों से मदद मांगना बिदत समझते हैं। मौला ने फरमाया जो हमारी जियारत के लिए आए उसे बता दो मुर्दा समझ के जियारत ना करे। तवज्जो फरमाई जाने का। तवज्जो है ना। मौला ने खुद फरमाया खबरदार जो हमारी जियारत के लिए उसे बता देना हमें मुर्दा समझ के जियारत ना करे, उसकी जियारत कबूल ही नहीं है। जो हमें मुर्दा समझ के जियारत करे, हमें जिंदा समझ के जियारत करना। अब हबीब खुदा रसूल खुदा की हदीस को पेश कर दो। आप फरमाते हैं मन जारानी बादा ममाती कमन जारानी फी हयाती, जो मेरे दुनिया से जाने के बाद मेरी जियारत करे बिल्कुल ऐसा है जैसे उसने जिंदगी में जियारत की हो। अगर पहुंच जाए जैसे जिंदगी में जियारत की हो, जैसे जिंदगी में जियारत की हो, तो सिर्फ वही सहाबा नहीं, हर वो आदमी जो पैगंबर से अकीदत रखता हो वो भी गुलाम है। हर आदमी गुलाम रसूल है जो रसूल पे ईमान रखता है। अल्लाह के हबीब ने कहा कि जिन्होंने देखा था ये ना समझना उनका मकाम अब हमें नहीं मिल सकता। इसलिए हम कोशिश क्यों करें ना, कोशिश करते रहो। अल्लाह जो भी मेरी जियारत के लिए आएगा उसे वही सवाब अता करेगा जैसे उसने मेरी जियारत सामने से की हो। एक और जुमला पेश कर दो। जब मशहद मुकद्दस तशरीफ ले जाएंगे ना तो आधा किलोमीटर बाउंड्री है हरम की, बहुत बड़ा हरम, सबसे बड़ा हरम। हर दरवाजे पे भी इसने दुखूल लगा दिया गया जो इमाम ने बताया। जो जियारत के लिए आए वो ये इजाजत मांगे फिर अंदर जाए, उसे कहते हैं इज़्ने दुखूल, अंदर दाखिल होने की इजाजत। इजाजत किससे ली जाती है? तवज्जो हो, तवज्जो। जिंदों से इजाजत ली जाती है, मुर्दों से कोई इजाजत नहीं मांगता। अब आप हरम पे जाएं, वहां एक और जुमला लिखा इमाम रजा का, इसमें दुखूल पढ़ेंगे ना, वहां पे लिखा अशहदो अन्नका, मैं गवाही देता हूं आप अशहदो अन्नका तस्मओ कलामी, मैं गवाही देता हूं आप मेरा कलाम सुन रहे हैं। व तरुद्दो सलामी, मेरे सलाम का जवाब दे रहे हैं। अगला जुमला पढ़ते हैं मेरे गुनाहों की वजह से आंखों और कानों पे पर्दे हैं, ना मैं देख सकता हूं ना सुन सकता हूं। तो पर्दे तो हमारे कानों पे हैं। तवज्जो फरमाए जाने गिरा। तो ये कुरान नातिक जिंदा है। आप जाते हैं तो आप कहते हैं यहां सिर्फ एक दो बातें मुझे पेश करना, उसके बाद है थोड़ा सा वक्त है अभी मेरे पास। दो बातें पेश करना चाहता हूं। एक कि शेख मोहसिन कराती एक आलिम दीन है बहुत बड़े, तो कहने लगे मैं जन्नतुल बकी में खड़ा था तो अबाकबा में था, कलम लगा था, तो किसी ने आके कलम निकाला और जमीन पे फेंक दिया। कहा ये तुम कब्रों की जियारत करने आए हो, इनसे मदद मांगते हो,
अगर ये मदद कर सकते हैं तो मैंने तुम्हारा कलम जमीन पे फेंका, जरा बुलाओ अपने इमाम को, कहो है हसन है मुश्तबा मेरा कलम उठा के दे दे, अगर मदद कर सकते हैं तो कलम उठा देंगे। तो आका मोहसिन कराची कहते हैं, मैंने कहा अगर तेरी दलील को मान लूं तो फिर तो खुदा भी मदद नहीं कर सकता। नहीं लोग है या नहीं, तवज्जो है। अगर तू कहता है कि मैं इमाम से कहूं कलम उठा के दे, तू जरा अल्लाह से कह कलम उठा के दे दे। ये इन कामों के लिए नहीं बने कि तुम्हारे कलम उठा उठा के दे। ये बड़े बड़े काम होते हैं तो कहते हैं परवरदिगारा सुन ले, बात पहुंच रही है जाने गिरा। परवरदिगारा इसने मांगा है मुझे वसीला करार दिया, तो आप इसीलिए दुआए तवसुल में भी बल या वजीहन इंदल्ला। आप किसी के पास जाए ना सिफारिश के लिए तो कहते हैं खुद जाऊंगा तो नहीं मानेगा, किसी ऐसे को ले जाऊं जिसे मानता हो। बात पहुंच गई। तो अब हमारी तो अल्लाह के सामने आबरू नहीं है, तो हम कहते हैं किसे पेश करें, तो हमें पता है मोहम्मद और आले मोहम्मद से ज्यादा किसी की आबरू नहीं है, इसीलिए पेश करते हैं। अजान गिरामी, कौन है अहले बैत, हम क्यों एहतराम करते हैं उनके मानने वालों का, उनके सहाबा का, उनके असहाब का क्यों एहतराम करते हैं? क्योंकि उन्होंने उनके फरमान पे अमल किया। तवज्जो, सहाबा रसूल का भी एहतराम इसीलिए है कि उन्होंने रसूल खुदा की बात को माना, कुरान पे अमल किया। अहले बैत के भी असहाब का इसीलिए एहतराम है कि उन्होंने इताअत की, फरमा बरदारी की। है ऐसा या नहीं? तवज्जो मेरे साथ, घबरा के ना सुनिए, बस ये आखिरी बात पेश करो इसी पे तमाम। कुरान में आयत आई अकीमुस सलात, नमाज कायम करो, तो सहाबा ने नमाज पढ़ी। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम, पूरी पूरी आयत नहीं पढ़ूंगा, याद है वक्त नहीं। ऐ ईमान वालों तुम पे रोजे लिख दिए गए हैं, जिस तरह से तुम्हारे से गुज़श्ता उम्मतों पे रोजे फर्ज किए गए थे, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्ल। अज़ीज़ जाने के रामी, अल्लाह ने कुरान में आयात नाजिल की रोजा रखो, सहाबा ने रोजा रखा। वलिल्लाहि अला नासि हज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला, अल्लाह के घर का हज फर्ज है उन पे जिनके पास इस्तताअत हो। सहाबा हज पे चले गए, अल्लाह ने कहा ज़कात अदा करो, वातुस ज़कात ज़कात अदा करो, सहाबा ने ज़कात दी। अल्लाह ने कहा खुम्स निकालो, उन्होंने खुम्स अदा किया। अल्लाह ने कहा जिहाद पे जाओ, वो जिहाद पे गए। तवज्जो, अल्लाह ने कहा हिजरत करो, उन्होंने हिजरत की। अम्र बिल मारूफ करो, उन्होंने अम्र बिल मारूफ किया। अल्लाह ने कहा नहीं अनिल मुनकर करो, उन्होंने नहीं अनिल मुनकर किया। तो वो अमल करते रहे, आयतों के इंतजार में रहते थे, आयतों के आयत आए तो हम अमल करें। सहाबा आयतों के इंतजार में रहते थे, आयतें आले मोहम्मद के इंतजार में रहती थी। अली हालत रुकू में ज़कात दे तो मैं हूं। तवज्जो, मैंने तो पूरा पढ़ा ही नहीं है। अली बिस्तर रिसालत पे सोए तो आयत आए। सैयदा ने रहे खुदा में रोटियां दी तो सूरा आया। हसन मुस्तफा ने पोशाक मांगी तो आयत आए। हुसैन पुष्प पे सवार हुए, अली ने खैबर का दर उठाया। वयुअज़्ज़िबुहुमुल्लाहु बिअयदीकुम, अल्लाह अपने दुश्मनों पे तुम्हारे हाथों से। यार तवज्जो फरमाइए जाने गिरा, तो अहले बैत कुछ और है, आयतें उनके इंतजार में रहती हैं। ये अमल करें तो हम नाजिल हों, ये अजमत है मोहम्मद आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की, कि वो जो अमल करते जाएं आयात नाजिल होती जाएं। बहुत से लोगों ने कुरान नेज़ों पे बलंद किए, बहुत से लोगों ने अहले बैत के सर नेज़ों पे बलंद किए।
लेकिन जब अहले बैत के सर भी नेजों पे बुलंद किए गए तो उन्होंने कुरान की तिलावत की। तारीख में देख लीजिए, ईसाई सवाल करते थे ये किसका सर है कि चेहरे पे खून है लेकिन फिर भी कुरान सुना रहा है। शाह साहब कह रहे थे कि अगर हो सके तफसील से मसाइल पढ़ दीजिएगा। मैं भी पेश करना चाहता हूं, उनकी फरमाइश थी कि हजरत अब्बास आलमदार के कुछ मोमिनीन तो नाम आते ही गाजी अब्बास का। शायद आपने ये रिवायत पहले ना सुनी हो, शायद सुनी हो। रौज़ातुल शुहदा में है, मुस्लिम में गचकार, दीवारें लेप करने वाला गचकार कहता है। कूफे में उसका नाम था मुस्लिम, दीवारों पे लेप कर रहा था, अचानक उसने महसूस किया कि लोग पत्थर मार रहे हैं, कुछ कैदी बीबियां आ रही हैं। उसने एक मर्तबा अपने मजदूरी का काम छोड़ा, दौड़ता हुआ गया देखने क्या हो रहा है। आके देखा कि एक मर्द है, गले में तौक है, हाथों में हथकड़ियां हैं, पांव में बेड़ियां, कुछ बीबियां हैं, बच्चे हैं। मेरे पास बुजुर्ग शायद बर्दाश्त ना कर पाए। अब वो मुस्लिम गचकार कहते हैं, मैंने देखा कि नेजे हैं, नेजों पे सर बुलंद है, अगर देख सके तो मेरी तरफ जरूर देखिएगा। का सारे सर नेजों पे बुलंद थे, एक सर घोड़े की गर्दन में लटका हुआ। तो वो कहता है, मैंने शिम्र से सवाल किया, ये सर किसका है? तो शिम्र ने कहा, मुझसे मत पूछ, वो जो कैदी है ना, कैदी से सवाल कर वो बताएगा। एक मर्तबा वो मुस्लिम में गचकार का कहा कि कैदी हैं तो आप कैदी, लेकिन आपके चेहरे पे नूर है, मजलूमियत है। मेरा सवाल है, ये सारे सर नेजों पे बुलंद हैं, ये एक सर घोड़े की गर्दन में क्यों है? तो एक मर्तबा कैदी गिरिया करने लगे, गिरिया फरमाने लगे, रोने लगे। इमाम सज्जाद कहा, ये सर मेरे चचा अब्बास का कहा मेरे चचा अब्बास का सर है। बस भाई दो दो वजह बताए गए हैं कि ये सर नेजे पे बुलंद क्यों नहीं है। मुझे माफ कर देगा, बर्दाश्त ना कर सकेंगे। का पहली वजह, इसमें इतने गुर्ज मारे गए थे, और दूसरी वजह ये, जब भी ये नेजे पे बुलंद करना चाहते थे सर नेजे पे नहीं जाता था। तो बाज बुजुर्ग उलमा ने एक अजीब करीब जुमला कहा है, मुझे माफ कीजिएगा, साल आते हैं साल आते, सबके सब जुमले को सुनिएगा। मुझे पता है मोमिनीन को जनाब अब्बास से बड़ी अकीदत है, मुझे बताया कि इस इमाम मार्ग में लोग बड़ी अकीदत से जनाब अब्बास के मसायब सुनते हैं। तो एक मर्तबा कहा कि क्यों? कहा क्यों के पूछा मौला सज्जाद ने, जरा बताइए। कहा कि सज्जाद, आपकी दादी ने पर्दे बचाने के लिए मांगा, जब नेजे पे जाऊं तो मुझे बीबियां नजर आती है जिनकी चादरें छीनी जा चुकी है। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। जनाबे अब्बास अलैहिस्सलाम बहुत मजलूम है। आए जरा जनाबे उम्मुल बनीन के दो जुमले पढ़ना चाहता हूं। जब खबर मिली ना जनाबे उम्मुल बनीन को, बशीर इब्न जज़लम ने एक मर्तबा ऐलान किया मस्जिद नबवी में, बुलंद आवाज से ऐलान किया, या अहले यसरिब ला मुकाम लकुम बिहा क़त्ल अल हुसैन व करबला। मदीने वालों ने कहा कि यसरिब वालों, यानी जिस नबी की वजह से मदीना कहा गया था ना, उसी नबी के नवासे को मुसलमानों ने मार दिया। कलमा गो कहते थे अपने
इससे ज्यादा खुल के तो नहीं पढ़ सकता। कलमा भी उसी नबी का पढ़ते थे, गला भी उसी के बेटे का काटते थे, उसी नबी की नवासियों को कैदी बनाकर बाजारों में ले आए थे। तो एक मर्तबा कहा है, यसरब वालों अब ये शहर जीने लायक नहीं रहा, हुसैन मारेगा। मस्जिद नबवी के साथ वाला घर जनाब अमीर उलमोमिनीन का घर, उस घर में जनाब उम्मुल बनीन रहा करते हैं। बीबी ने अपने पोते को आवाज दी, फजल जरा मुझे मस्जिद नबवी ले चल। बीबी ने सर पे बुरका रखा, आंखों में बीबी के मोतिया उतर आया, हाथ में असा लिया। जैसे ही मस्जिद आई सवाल किया, बशीर ये कौन सा हुसैन मारा गया? बीबी के आंसू बह रहे थे लेकिन दिल नहीं मान रहा था। कोतल अल हुसैन, हुसैन मारे गए। एक मर्तबा का बशीर ये कौन सा हुसैन मारा गया? बशीर को नहीं पता बीबी कौन है क्योंकि बीबी बुरके में थी। तो एक मर्तबा बशीर ने कहा, बीबी आपको नहीं पता, नवासा रसूल हुसैन, अली का लाल हुसैन, फातिमा के दिल का चैन हुसैन। बीबी के और ज्यादा आंसू बहने लगे। अब बीबी ने एक और सवाल किया, बशीर मैं कैसे मान लूं अब्बास के होते हुए हुसैन मारे गए? कहा नहीं बीबी आपने गलत सुना, पहले अब्बास मारे गए बाद में हुसैन मारे गए। कहा बशीर मैं कैसे मान लूं अली का शेर बेटा अब्बास जंग न कर सका? कहा बीबी जब अब्बास के सर में गुर्ज लगा वो घोड़े की जीन पे संभल नहीं सके। अभी तक बशीर को नहीं मालूम ये बीबी कौन है। अब जनाबे उम्मुल बनीन ने आवाज देके कहा, कब बशीर तू अब्बास को जानता नहीं होगा, बशीर मैं अब्बास की माँ हूं, बशीर मैंने अपनी आंखों से देखा, मेरा शेर बेटा अब्बास दो उंगलियों से गुर्ज को जमीन पे फेंकता था, मैं कैसे मान लूं अब्बास गुर्ज को ना रोक सका? अब बशीर ने बड़े अदब से कहा, बीबी जब अब्बास के सर में गुर्ज लगा अब्बास के बाजू नहीं थे। बस ये जुमला सुनना था, बीबी के हाथ से असा गिर गया। बीबी जमीन पे बैठी रोने लगी, वाह अब्बासा, हाय अब्बास, हाय अब्बास। जब बीबी तड़पने लगी बशीर ने बड़े अदब से अर्ज की, बीबी किस बात ने आपको इतना रुलाया? तो जनाब उम्मुल बनीन ने फरमाया, बशीर तूने मेरा कलेजा छलनी कर दिया। बशीर जब कोई शहसवार घोड़े से गिरता वो हाथों का सहारा लेता, लेकिन अगर किसी सवार के बाजू कलम हो जाए और वो जमीन पे गिरे तो उसका चेहरा जमीन पे लगता है। बशीर मैं ये सोच सोच के रो रही हूं, मेरा बेटा कैसे जमीन पे आया होगा? मैं यहां तमाम कर देता लेकिन जनाब अब्बास के मसाइब यहां खत्म नहीं होते, मेरे साथ चलिएगा। थक तो नहीं गए? मुझे बताया बहुत देर से आप लोग बैठे हैं, बहुत देर से बैठे हैं, लेकिन आप अभी घर चले जाएंगे ना, खाक पे तो कोई नहीं बैठा रह जाएगा। आप अगर ज्यादा रोएंगे तो कोई ताजियाने तो नहीं मारेगा? जब अली और बतूल की बेटियां रोती थी तो उन्हें ताजियाने मारे जाते थे। बस भी एक मर्तबा जनाबे उम्मुल बनीन ने फरमाया, फजल जरा मुझे जन्नतुल बकी ले चल। ये एक मकाम पे इशारा किया, आई एक कब्र की पाइंटी में बैठ गए। एक बहुत बुजुर्ग आलिम से जुमला पेश कर रहा हूं, उनकी कब्र में बैठने के बाद बीबी ने उम्मुल बनीन, बीबी उम्मुल बनीन ने फरमाया, बीबी मेरे अब्बास को माफ कर दीजिए, बीबी मेरे अब्बास ने बेवफाई नहीं की थी, बीबी पहले मेरा अब्बास मारा गया, बीबी बाद में आपका हुसैन मारा गया, लेकिन बीबी माफी इसलिए मांगने आई हूं आपकी बेटियों का पर्दा नहीं बचा। अजरकमल अल्लाह, अजरकमल अल्लाह,
बीबी के चार बेटे थे जनाब उम्मुल बनीन के, चारों कर्बला में शहीद हुए। अब बीबी ने चारों बेटों के नाम से कब्र बनाई, ये मेरे अब्बास की कब्र है, ये जाफर की, ये अब्दुल्ला, ये इमरान, सारी कब्रें बनाए। फिर एक मरतबा कहा, मेरे शेरो मैं तुम पे गिरिया नहीं करूंगी क्योंकि तुम्हारी माँ जिंदा है। फिर बीबी अपने हाथ से एक पांचवी कब्र बनाती, कहती ये मेरे मौला हुसैन की कब्र है, मैं कर्बला में होती मैं पानी डाला करती हूँ, मैं कब्र की सफाई किया करती। फिर बीबी कहती मौला मैं सिर्फ आप पे गिरिया करूंगी। आखिरी जुमले सुन लीजिए, मेरी तरफ देखिएगा। बीबी हर रोज सुबह जाती जन्नतुल बकी और मरसिया पढ़ा करती थी। शेख अब्बास उमी ने बीबी के मरसिया के जुमले लिखे हैं। जानते क्या मरसिया करती? ओ कर्बला से आने वालों, मुझे इतना बता दो, क्या अभी भी फुरात पे पहरे हैं या कब्रों पे पानी डाल दिया गया? कर्बला से आने वालों मुझे इतना बताओ, जब मेरा शेर बेटा अब्बास घोड़े से गिरा उसने किस चीज का सहारा लिया? आज रोको मना लो। बस भाई मैंने किताब में देखा है कि मरवान ने बीबी उम्मुल बनीन को जहर दिलवा दिया था। क्यों? बीबी इतना मरसिया पढ़ती कि मदीने का हर आदमी रोता था। एक दिन किसी ने पूछा क्या बात है, ये कौन बुजुर्ग खातून है जो जब मरसिया पढ़ती है तो सब रोते हैं? कहा इस बीबी को अब्बास का बड़ा दर्द है। जब जनाबे जैनब के पास आई ना रोजा रसूल पे जनाबे उम्मुल बनीन, तो जनाबे उम्मुल बनीन ने फरमाया कहा बीबी मैं आपको मौला हुसैन का पुरसा देने आए। तो जनाबे उम्मुल बनीन से जनाबे जैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा ने फरमाया कहा अम्मा मैं आपको अब्बास का पुरसा देती हूं। तो जनाबे उम्मुल बनीन रोने लगी कहा बीबी मुझे कोई अब्बास का पुरसा ना दे, मुझे सिर्फ मेरे मौला हुसैन का पुरसा दे, मेरे सारे बेटे हुसैन पे कुर्बान। अला लअनतुल्लाह अलल कौम अज़्ज़ालिमीन। दो मिनट وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون। بس بي दो दुआ के जुमले। शाह साहब ने यह भी कहा था अगर हजरत अली असगर के भी दो जुमले पढ़तू। होरमला तूने ऐसे बच्चे को तीर मारा जिस बच्चे को यही पता नहीं था कि जब तीर लगता है तो रोना चाहिए या हंसना चाहिए। परवरदिगारा अजीब है ना। आए जरा हाथ को बुलंद कीजिएगा। परवरदिगारा वासा उस नन्हे से सर का जिसे जब जनाबे रबाब ने वापस लिया ना, शाम में शहदा के सर वापस मिल गए थे। आपने सुना होगा शाम में शहदा के सर आए, जब जनाबे अली असर का सर आया जनाबे रबाब ने बुरके का दामन फैलाया, सर लिया और एक सवाल किया अली असगर अब मिसलो का तुनहर, बेटा अली असगर क्या आप जैसे बच्चों को भी नहर किया जाता? बेटा ऊंटों को नहर किया जाता है। कभी ऐसे भी इतने बच्चों को इतने बड़े बड़े तीर मारे जाते हैं? परवरदिगारा वासा उस तड़पती माँ का, जितने भी मोमिनों मोमिनात मौजूद हैं सबकी परेशानियां दूर फरमाओ, बानियान मजलिस की तौफीकात में इजाफा फरमाओ।